जी मेन चीचातनी रोड। और ये है रात की तूफ़ानी बारिश का कमाल। और ये पास में गंदम देख सकते हैं, बिल्कुल ज़मीन के साथ लग गई है। आ देखो जी, रात दी नेरी तूफान बारिश जड़ी आई, तुहाडे नाल वीडियो शेयर की सी। कितना नुकसान होया किसान दा। मक्की तबाह हो गई। मक्की बीजन लगे तो शुरू जी 20-30 हज़ार रुपया खर्चा आ जाता। खत्म हो गई बस, हम उठनी नहीं पट्ठे वाली। आ जी बारिश रात वाली तूफानी। इस टाइम खड़े सी चेक नंबर 199 च। आ मक्की इंज पई है जिवें सजदे करदी पई। मूँह दा परां नूं काबा है सी, मक्की भुल गई। आ जी मक्की लोग समझते। आ मैं परसों वेख के गया जी, मेरी जाती कणक ते खलोती हुई सी। हुण वेखो जी, हुण ते जो नुकसान ते होना सी हो गया। मैं ये सोचदा पिया हुण इहनूं वढाणा किवें, क्योंकि होर 10-15 दिनों तक पक जाएगी, वढनी पएगी। फिर वढनी तो है ही है, जो नुकसान तो जो हो गया हो गया। गुआंढी है ठेकेदार, ਇਹਦਾ भी नुकसान हो गया। ठेका देना जी इन्हें, ठेके ते ਲਈ होई ਜ਼ਮੀਨ 50,000 किला। मक्की यदि नहीं इत्थों होई, कनक का इंज नुकसान हो गया। लोग समझते जी किसान पता नहीं करोड़ा लाखां रुपया कमाई जा रहे हैं। नुकसान भी किसान ही बर्दाश्त करता ही। फिर आ वेखो जी नज़ारा कनक दा। इधरों भी वेखो जी, वाह। जिड्डियां चंगियां कणकां सी एंड ते उन्ना ही नुकसान होया। चारे पासों व्यू देंगे जी तुहानू, वेखो जी। आ भी वेखो जी, रह गया जी थोड़ा जहा टोटा खड़ा, पता नहीं किवें रह गए, थोड़ा जहा ही। अनार का पौधा भी टुट गया जी। अनार लग गए सी, हुण लगने शुरू हो गए सी। इन्हां नाल ऐतकी पता नहीं की होना। अनार तो बड़े लगे सी इन्नू। देखो अनार ही अनार सी, बड़ी फुल लगे सी। एक हिस्सा टुट गया। आ सही डिग्गी है, अद्धी एनू अद्धी ओनू अद्धी ओहदे उत्ते। वाह, चारे पासे। बहरहाल कोई मसला नहीं, मैं अज तक नहीं ली टेंशन। मैं यही सोचता हूँ कि जो चीज़ कदरां चाहो किते नहीं जाती, जिहड़ी शायद तुहाडे नसीब च ना वो तुहाडे कोल आपे आ जानी।
ਆ ਜੀ ਓਵਰਵਿਊ ਟੌਪ ਦਾ। ਆ ਬਚ ਗਈ ਕਣਕ, ਇੰਨੀ ਨਹੀਂ ਡਿੱਗੀ, ਥੋੜੀ ਡਿੱਗੀ ਹੈ।